नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नमन। मैं हूं मुफ्त-इंटरनेट.com से। आजकल जब भी ऑप्टिकल फाइबर केबल से कनेक्शन दिया जाता है तो उसमें दो टेक्नोलॉजी का यूज़ होता है। एक होती है ईपॉन, एक होती है जीपॉन। ईपॉन में स्प्लाइसिंग करके जेसी बॉक्स से कनेक्शन कस्टमर एंड तक दिए जाते हैं। जीपॉन में एक पोल पे एफडीबी बॉक्स लगाकर उसमें कैसेट स्प्लिटर यूज़ करके कस्टमर एंड तक ड्रॉप केबल की मदद से कनेक्शन दिया जाता है। जो ड्रॉप केबल होती है उसके दोनों एंड पे एक कनेक्टर बनता है। आज मैं उसी के बारे में आपको बताने वाला हूँ। उस कनेक्टर को बोलते हैं फास्ट कनेक्टर या 0 dB कनेक्टर। तो आइए चलते हैं ट्रेनिंग पार्ट पे। तो चलिए हम अब आपको 0 dB कनेक्टर बनाना दिखाते हैं। आपको दिखाते हैं उसके लिए क्या क्या यूज़ आता है हमको। नंबर 1, ये कनेक्टर होता है 0 dB। इसके ऊपर इसकी पूरी डिटेलिंग भी दी रहती है। जैसे ये सायरोटेक कंपनी का कनेक्टर है, इसको किस टाइप से छीलना है, कितना छीलना है, सब कुछ मेजरमेंट इस पे दिया हुआ रहता है। और इस पैकेट के अंदर 10 पीस निकलते हैं कनेक्टर के। और इसके लिए ये केबल कटर, जैसे फाइबर को छीलने के लिए कटर का यूज़ किया जाता है, एंड ड्रॉप केबल को छीलने के लिए टूल का यूज़ किया जाता है, एंड फाइबर को कट करने के लिए क्लीवर का यूज़ किया जाता है। एंड ये कैसेट होता है, ये एफडीबी बॉक्स में यूज़ होता है। एंड ये ओएनटी होता है, ये कस्टमर एंड पे यूज़ होता है। एंड ये अपनी एक नॉर्मल पैच कोट है, जिससे अपन इसका लॉस चेक कर सकते हैं पैच कोट के कंपैरिजन से, कि पैच कोट क्या लॉस देता है दोनों तरफ लगा के। इससे अपनी केबल का अपन कनेक्टर का लॉस चेक कर सकते हैं। तो अब मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि किस टाइप से कनेक्टर बनाते हैं। स्टेप नंबर 1 है कि एक अपन कनेक्टर लेते हैं। पहले ये मैंने एक कनेक्टर लिया है। इसके पीछे एक कैप होता है। पहले इसको अपन को केबल के अंदर एंटर करना होता है। ये बाद में लॉक होता है, इसलिए इसे पहले ही एंटर करना होता है। फिर इसके बाद एक और ऊपर कैप होता है, इसको निकालना होता है। फिर इसके बाद एक ये पोर्शन होता है, इसको ऊपर करके इसके अंदर फाइबर एंटर होता है। वो अभी मैं दिखाऊंगा। पहले अपन केबल को छीलते हैं। ये मेरा केबल कटर है, तो इसके द्वारा मैं इस केबल को छीलूँगा। इसकी मदद से ओनली ड्रॉप केबल को ही छीला जाता है, और ड्रॉप केबल भी सिंगल फाइबर ड्रॉप केबल होना चाहिए। जैसे मैं इसके अंदर एंटर करता हूँ, तो इसको प्रेस करूँगा कि हमारी फाइबर वायर आ चुकी है। ये ब्लू कलर का वायर दिखता है, ये हमारा फाइबर वायर है। अब मैं इसको भी मेजर करके दिखा देता हूँ आपको किस हिसाब से छीलना है। आप अपने कवर से ही मेजर कर सकते हो। तो मैंने इसको फिक्स ही छीला है। अब इसको मेरे को 12 mm पे कट करके साफ करना है, तो वो मैं कर लेता हूँ इसको। ये मैंने इसको कट किया है। इसे मैंने छील लिया है। अब इसे टिश्यू की हेल्प से मैं इसे क्लीन कर लेता हूँ। इसे अच्छे से क्लीन कर लिया मैंने। फिर इसको मैं कट कर लेता हूँ क्लीवर की मदद से। ये हमारा क्लीवर है। इसमें मैं रखता हूँ अपना वायर एंड केबल। इसको मैंने बंद किया। ये रखा हुआ है, ये बंद किया, ये कट कर दिया। तो ये मेरा वायर कट हो चुका है। मैं इसको बाहर निकाल देता हूँ। अब मैं मेरा कनेक्टर लेता हूँ। अब इसको मेरे को ये दिख रहा है, इसका ये वाला पार्ट है, इसके अंदर जाता है ये वायर। तो इसको मैं इसके अंदर एंटर कराता हूँ। ये मैंने एंटर कराया है। यहाँ थोड़ा एल टाइप का बनना चाहिए। यहाँ पे एल बनेगा, इसका मतलब अपना। और यहाँ से ये एक और पार्ट रहता है, इससे अपन को लॉक कर देना है इसको। तो ये मेरा केबल लॉक हो चुका है यहाँ। और इसको कैप को बंद करके
और पीछे से इसका ये वाला पार्ट जो मैंने पहले स्टार्टिंग में डाला था उससे लॉक कर देना है। अच्छे से मैंने इसे लॉक कर दिया है, ये लॉक हो चुका है। फिर इसका ये वाला पार्ट रहता है जो फिर इसको इसमें एंटर कराना है एंड इसको निकाल के फिर अपन को कस्टमर एंड पे अपने जो भी मॉडम है ONT उसमें यूज़ करना है। जैसे ये है, इसमें मैंने यूज़ किया है, इस टाइप से यूज़ होगा ये। एंड केबलिंग भी प्रॉपर होना चाहिए, लूज़ नहीं होना चाहिए, खींचने पे निकलना नहीं चाहिए। ये हमारा कनेक्टर रेडी है। इस टाइप से फास्ट कनेक्टर एंड 0 dB कनेक्टर बनाया जाता है। और इसी तरीके से ऐसा होता है कि जो केबल के फर्स्ट एंड पे केबल कैसेट में लगता है, जो FDV बॉक्स के अंदर कैसेट रहता है उसके अंदर, फिर उसके बाद सेकंड एंड कनेक्टर का अपने इस ONU में लग जाता है, तो ये अपना केबल कनेक्शन परफेक्ट हो जाता है। इस पूरे वीडियो में आपको कोई भी डाउट हो या कोई भी समस्या हो, कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर बताइए। धन्यवाद।